to the next session of our late night newspaper analysis. So ye class hum log roz karte hain daily at 11 PM. So roz 11 PM is when we are having these classes of late night newspaper analysis of the Hindu paper. Yes, अरे आज तो यार मतलब क्या ही बताएं, it was such a sad day. So I'm sure you guys already have, you know, through social media or through friends already got to know of the sad and unfortunate demise of Sushant Singh Rajput. So I think one of the very fine actors, really admired him. So unke jitne bhi aapke I know tum kafi zyada hi, it was very young, 34, shocking news hai kafi. And exactly, you know, because, you know, I think people related with him a lot, theek hai na, people related him a lot, with him a lot, and the kind of movies he did was quite relatable. जैसे आप का ही पूछे फॉर दिस फर्स्ट मूवी, अभी रिसेंट मूवी वॉज छिछोरे, आई एम श्योर मेनी ऑफ दी यू नो कॉलेज स्टूडेंट्स डेफिनेटली यू नो एसोसिएटेड विद इट, एंड उसमें भी उन्होंने इट्स फेल्ट लाइक अ यू नो पर्सनल लॉस, एंड यस MSD, बिकॉज काफी धोनी फैंस जो हैं उसमें भी उनकी काफी अच्छी करेक्ट मान्य बिल्कुल. एंड यू नो आज वो होता है, समटाइम्स कोइंसिडेंसेस हैपन. सो फेसबुक जो होता है, फेसबुक समटाइम्स यू नो आपको भी आता होगा दैट दिस डे लास्ट ईयर व्हाट पोस्ट यू पोस्टेड वगैरह, व्हाट यू पोस्टेड लास्ट ईयर ऑन द सेम डे समथिंग यू नो समटाइम्स नोटिफाइड टू यू. सो आज सुबह 9-10 बजे करीब मेमोरीज का ही मेरे को नोटिफिकेशन आया दैट यू नो टुडे ऑन 14 जून लास्ट ईयर यू पोस्टेड अ आपका गिटार वीडियो, एंड दैट वॉज फ्रॉम द सॉन्ग यू नो आपका जो MSD मूवी का सॉन्ग था. सो यू नो एंड आई जस्ट लिसन टू इट एंड उसको मैंने बंद किया, एंड एग्जैक्टली करेक्ट कौन तुझे जो गाना है दैट वाज आई वाज प्लेइंग, एंड उसके बाद दोपहर में आई वाज टेकिंग द क्लास एंड गॉट अ नोटिफिकेशन. आई वाज रियली मतलब खतरनाक ही ढंग से इट वाज यू नो आपका इट केम एज अ सरप्राइज एंड अ शॉक. या चलिए चलिए ऑलराइट. सो बट आई थिंक लाइफ हैज टू you know go on, and this is a learning for everyone that you know aap kisi bhi level pe pahunch jaye, mental health is very very important, and aapka right the thing is that khushi jo hoti hai and aapka jo satisfaction hota hai, at times you can you know with whatever success or failures you have aapko you know it's a state of mind. So it may happen that aap bahut successful ho sakte ho and still might be you know having some mental health issues, right? Aapka and you might be you know aapka not very successful and yet be very happy, right? So the thing is success and failure jo hai, this is something you know for in general hum log baat kare that you know that is a part and parcel of the life and we should take it as it is and live every day. I think this is something which I like to talk about also, that live every day as if you know live in the present. कल क्या है क्या नहीं है, what will happen tomorrow, what will not happen tomorrow, it's very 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 you know subjective, काफी subjective है, and I think that is something which we should all adhere to. चलिए okay, so it's very uncertain. Yeah, I know life is very unpredictable. So कभी कभी वही होता है ना, हम लोग भाग अपने you know भाग दौड़ की जिंदगी में लगे रहते हैं, ठीक है ना. ओके आपका भाग दौड़ की जिंदगी में पड़े रहते हैं, यू नो रनिंग आफ्टर मनी, रनिंग आफ्टर दिस सक्सेस, रनिंग आफ्टर दैट, एंड वी टेंड टू यू नो नेग्लेक्ट द पीपल हु आर क्लोज बाय, ठीक है ना. ओके सो यानी आप सी आई विल स्टार्ट द क्लास, बट आई थिंक दिस इज समथिंग व्हिच इज बिकॉज यार आई सी UPSC एस्पिरेंट में बहुत लोग होते हैं हु आर यू नो सफरिंग विद द सेम थिंग, काफी लोग हैं जो सेम करते हैं. तो आई जस्ट वॉन्टेड टू यू नो टच them as much as possible so that you know if someone is thinking on these lines they shouldn't, ठीक है ना, because काफी यार, because many people यार आप लोग तो जानते नहीं हो, many people messages मेरे को दीपांशु सर को separately काफी messages कभी कभी आते रहते हैं that sir these are the challenges which we are facing, ये इस type का depression है या इस type की thinking हो रही है, right? So the thing is आप कोई भी किसी को भी
अगर कोई भी टाइप का ऐसे यू नो ख्याल आते हैं, इफ यू आर फीलिंग डाउन, इफ यू आर फीलिंग डिप्रेस्ड, इफ यू आर फीलिंग एनी यू नो सॉर्ट ऑफ आपको यू नो इमोशनल टर्मोइल वगैरह, राइट, लोनलीनेस फीलिंग होती है बिकॉज ऑफ लॉकडाउन, यूपीएससी प्रिपरेशन के समय लगती है, प्लीज रीच आउट. आप अपने फ्रेंड से रीच आउट कर सकते हो एंड आई एम ऑल्सो देयर, ठीक है ना? तो यू कैन शेयर इट विद मी, मैं लोगों की रिप्लाई करता हूँ. द रीजन आई रिप्लाई इज दैट बिकॉज यू नो मेनी ऑफ द पीपल आर फीलिंग अलॉट यू नो आप एंग्शियस ड्यूरिंग दीज टाइम्स. ये है एग्जाम है, सो वॉट एवर द केस भी, प्लीज टॉक एज मच एज पॉसिबल विद योर फैमिली, योर यू नो योर पेरेंट्स, राइट, आर योर वेल विशर्स, योर यू नो क्लोज फ्रेंड्स आर योर वेल विशर्स. हम लोग आपके वेल विशर्स हैं. कुछ भी आपको करना है प्लीज ऑलवेज रीच आउट, ठीक है ना? चलिए, आई थिंक लेट्स लीव इट विद दैट एंड लेट्स बिगिन, लेट अस बिगिन विद आवर डिस्कशन. सो दिस इज अ लिटिल बिट अबाउट माई सेल्फ. आई बिन टीचिंग ऑन अन अकेडमी इन द लास्ट 4 years नाउ एंड यू कैन फॉलो मी ऑन अन अकेडमी एज वेल एज, यस आई फॉरगॉट, हाउ मेनी ऑफ यू आर न्यू टू आवर सेशन, कितने लोग नए हैं हमारे सेशन में? ओके सोनू, आप बट यू हैव बीन अटेंडिंग माई प्लस क्लासेस, राइट? सोनाली, प्रियंका, सुप्रिया, यू गाइज आर न्यू, सो प्लीज गाइज एड योर सेल्फ टू दिस पर्टिकुलर टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है ना? टेलीग्राम ग्रुप है ये. द नेम ऑफ द टेलीग्राम ग्रुप इज यूपीएससी सीएससी प्रिपरेशन विद वेंकटेश चतुर्वेदी, राइट? सो यू कैन जस्ट सिंपली सर्च फॉर दिस नेम ऑल्सो. ओके सो आप वेंकटेश चतुर्वेदी एंड मोहित, यार आपका मैसेज मैं देखा था, आपने एक मेरे को क्वेरी शायद कल भेजी थी, आपने फिर मेरे को मैसेज किया बाद में, आई विल जस्ट रिप्लाई टू दैट आफ्टर द क्लास, ठीक है ना? सो आई वॉज रिप्लाइंग टू अदर पीपल, तो इसलिए आपका यू नो उसमें शायद स्किप हो गया. आई विल रिप्लाई टू योर क्वेश्चन एंड क्वेरी ऑल्सो. चलिए, सो लेट्स नाउ जस्ट लास्ट वन थिंग दैट अगर आप चाहते हो यू कैन यू नो ज्वाइन द 3 मेगा बैचेस में से कोई भी एक, विच इज स्टार्टिंग टुमारो. सो कल आपके स्टार्ट हो रहे हैं, राइट? नहीं विवेक, टेलीग्राम पे आप मेरे को मैसेज कर सकते हो, इट्स कोई उसमें आपका क्रेडिट्स नहीं लगता है. आई नॉट वो अन अकेडमी ऐप पर भी वैसे क्रेडिट्स नहीं लगता है, बट आई एम आस्किंग यू टू मैसेज मी ऑन टेलीग्राम इफ यू वॉन्ट. टेलीग्राम का आप मेरे को भेज सकते हो, ठीक है ना? सो दीज आर द 3 बैचेस. एक बाइलिंगुअल बैच है जो कल से स्टार्ट हो रहा है, एक हिंदी बैच है जो कल से स्टार्ट हो रहा है, देन देयर इज एन इंग्लिश बैच विच इज स्टार्टिंग टुमारो. इफ यू प्लान टू ज्वाइन यूज माई रेफरल कोड VCSIR टू गेट अ 10% डिस्काउंट एंड यू कैन गेट एक्सेस टू ऑल द कोर्सेज एंड द क्वेरीज. चलिए, सो लेट्स नाउ विदाउट एनी फर्दर अडू लेट्स बिगिन, ठीक ना? ओके ओके चलिए. सो यार आई डोंट थिंक सो कि पता नहीं अभी तक हमको जैसे कोई नोटिफिकेशन आया नहीं है अबाउट रिडक्शन. सो 14 जून के आर्टिकल स्टार्ट करते हैं हम लोग. फर्स्ट आर्टिकल इज नेपाल पासेस अमेंडमेंट ऑन द न्यू मैप यूनानिमस मोड बाय द प्रतिनिधि सभा गिव्स लीगल स्टैम्प टू द इंक्लूजन ऑफ द इंडियन टेरिटरी. ये बार बार वही रिपीट हो रहा है. सो यूनानिमसली दे हैव वोटेड फॉर द सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल विच गारंटीज लीगल स्टेटस फॉर द न्यू पॉलिटिकल मैप विच इंक्लूड्स द कालापानी इन टू नेपाल. कालापानी जो रीजन है उसको ये नेपाल के मैप के अंदर इंक्लूड कर रहे हैं एंड दिस हैज बीन गिवन द लेजिटिमेट स्टेटस बाय द लोअर हाउस ऑफ द नेपाल विच इज नोन एज द प्रतिनिधि सभा. करेक्ट, वॉट इज प्रतिनिधि सभा? बिल्कुल सही बात है शिवानी, आपका एक तो एकदम हद्दी हो गई है, बट नंदलेस द थिंग इज दिस इज व्हाट हैज हैपेंड. दे हैव स्विच्ड देयर पार्लियामेंट एंड प्रतिनिधि सभा ने उसको लीगल स्टेटस दे दिया है. हाय सुहांशी, हाउ आर यू डूइंग? सो मोहित सी, अच्छा नाउ हु वुड बी रिस्पॉन्सिबल डेवलपमेंट इन कालापानी? सी देखिए, कालापानी वगैरह में अगर आप देखोगे तो आपका जहां तक मेरे को ख्याल है इंडिया ही है वहां पर. इंडिया इज ओनली देयर, सो इंडिया इज ओनली कंट्रोलिंग इट. सो अब वो नेपाल कहेगा कि दिस इज आपका इंडिया ऑक्यूपाइड नेपाल, दिस इज वॉट नेपाल वुड से. सो दे बेसिक दे वॉन्टेड टू क्रिएट, जैसे आपका POK है, राइट, CO आपका CAK है, उस टाइप का पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, राइट, चाइना ऑक्यूपाइड कश्मीर. तो दे वॉन्ट टू नाउ क्लेम दैट यू नो दैट दिस इज एन इंडिया ऑक्यूपाइड नेपाल द कालापानी एरिया, राइट? दैट इज वॉट दे वॉन्ट टू यू नो ब्लेम इंडिया फॉर, ठीक है ना? सो यस इट इज इन उत्तराखंड पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट. सिद्धि अभी रुको, मैं वही कह रहा हूँ, चिंता मत करो, ठीक है ना? ये हमारे हमारे जो डिप्लोमैट्स होते हैं ना, दे आर लाइक फैजल, ठीक है?
सो नेपाल का, चाइना का, पाकिस्तान का, सबका बदला लेगा तेरा ये फैजल, ठीक है ना? तो अभी आएगा कुछ समय में, कुछ ये पता चलेंगी, वील गेट टू नो ग्रेजुअली, राइट राइट, कि इसको कैसे रिजोल्व करेंगे, बट वील गेट टू नो इवेंचुअली, कुछ समय दीजिए अभी। अभी सब कोरोना से त्रस्त है, सो सबका बदला लेंगे मोटा भाई। मोटा भाई नहीं, मतलब इंडिया एज अ होल, इट्स यू नो, इट्स नॉट अबाउट यू नो अ पॉलिटिकल इशू फॉर इंडिया, इट्स अबाउट द नेशनल इंटेग्रिटी एंड द सॉवरेनिटी इशू फॉर इंडिया, ठीक है ना? सो कुछ ना कुछ तो अभी होगा, कुछ ना कुछ तो होगा, विल गेट टू नो। सो दिस इज द इशू। अगर आप इफ यू आर न्यू टू आर सेशन, मे बी यू डू नॉट नो दिस, दिस इज द ओरिजिनल वर्जन, राइट, जो इंडिया का वर्जन है, दिस इज यू नो बॉर्डर, दिस इज वॉट योर नेपाल इज क्लेमिंग। नेपाल कह रहा है ये जो एरिया है ऐसा बाहर निकलता हुआ, दिस इज आपका नेपाल टेरिटरी, ठीक है ना? चलिए नेक्स्ट। एनजीटी गिव्स केरला 1 month टू रिपोर्ट ऑन द फॉरेस्ट फायर प्रिवेंशन स्टेप्स, कॉल्स फॉर स्टेटस क्वो ऑन इंप्लीमेंटेशन ऑफ नेशनल प्लान। द आर्टिकल इटसेल्फ इज नॉट एज इंपॉर्टेंट, द मेन इशू इज अबाउट फॉरेस्ट फायर। फॉरेस्ट फायर होता क्या है, एनी आइडिया व्हाट इज फॉरेस्ट फायर? फॉरेस्ट फायर बेसिकली कोई आपका जो फॉरेस्ट एरिया है, जो पूरा जंगल है, ठीक है, उसमें अगर आपका आग लग जाए, जंगल में आग लग जाए, ठीक है ना? तो जब जंगल में आग लग जाए तो उसको हम फॉरेस्ट फायर कहते हैं। सी अमन, आपने बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट रेज किया है। ओके, अमन की बात डिस्कस कर लेते हैं। सर व्हाट इफ लेटर ऑन नेपाल अप्रोचेस यूएन एंड विद यूएनएससी मेंबर्स एज चाइना, व्हाट कैन बी कॉन्सिक्वेंसेस? सर कुछ नहीं होगा, वहां चाइना है तो हमारे पास यूएस है, हमारे पास रशिया है, हमारे पास बाकी सब हमारे फेवर में ही है, तो कुछ नहीं होने वाला है। फ्रांस भी हमारे पास है, ठीक है ना? तो एंड नहीं, ये सब यूएन वन नहीं पहुंच यार, वहां तक पहुंचने की उसकी वो नहीं है, औकात नहीं है, सो टू से, ठीक है ना? मतलब पहुंच कि उसका कुछ कर नहीं पाएगा वो, ठीक है ना? वहां वो पहुंच नहीं पाएगा वो। अभी देखिए धीरे धीरे अपने डिप्लोमेटिक लेवल पे ये चीजें रिजोल्व होंगी, आप अभी गिव इट टाइम, ठीक है ना? आप अगर टाइम देखोगे तो इट विल हैपन एट अ डिप्लोमेटिक लेवल इटसेल्फ, ठीक है ना? चलिए आपका, हाँ, सो दिस इंपॉर्टेंट, सो ये डिस्कस करें हम लोग। सो वाइल्ड फायर एंड फॉरेस्ट फायर, अगर आपने देखा था रिसेंटली दैट जो आप अगर वो नोटिस करो, बुश फायर्स हुए थे, वो कहाँ पे हुए थे, वेयर डिड बुश फायर्स हैपन? अमेजन फायर तो हुआ ही था लास्ट ईयर, अमेजन तो हुआ ही था, उसके बाद बुश फायर्स हमने देखा ऑस्ट्रेलिया में, बुश फायर्स। तो वॉट वी आर सींग इज दैट आपके देर इज एन इंक्रीज इन अकरेंसेज ऑफ वॉट, इंक्रीज इन अकरेंसेज ऑफ दीज फायर्स। हो क्यों रहे, क्योंकि नेचुरल आपके आपके वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से ड्राइनेस बढ़ रही है, ठीक है ना? ओके, आप अगर आप देखो कि आपके दी अमेज़न एंड बुश फायर अगर आप देखो, सो वेरी फ्रीक्वेंटली व्हेन थिंग्स आर हैपनिंग, जब बहुत फ्रीक्वेंटली चीजें हो रही हैं, सो आपके दी फॉरेस्ट फायर्स आर अकरिंग वेरी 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 फ्रीक्वेंट, ठीक है ना? ओके, सो एनजीटी ने जब आपको केरला को ये बात बोली है, सो इसी बात को मद्देनजर रखते हुए बोली है कि द अकरेंसेज हैव इंक्रीज्ड, इज दैट क्लियर? अकरेंसेज आपके बहुत इंक्रीज हो चुके हैं, एंड व्हेन द अकरेंसेज हैव इंक्रीज्ड, राइट, व्हेन द अकरेंसेज हैज इंक्रीज्ड, देन आपका देयर इज अ नीड फॉर टैकलिंग इट हेड ऑन, ठीक है ना? ओके, राइट, आपका व्हेन द अकरेंसेज आर इंक्रीज, आपके इंक्रीज हो गया है, देन द आपके हेड ऑन उसको डील करने के लिए आपका रखना पड़ेगा। नाउ द थिंग इज, व्हाट आर द नेगेटिव्स ऑफ फॉरेस्ट फायर, लेट अस डिस्कस दिस इशू। आपके फॉरेस्ट फायर जो होते हैं उसके नेगेटिव्स क्या हैं, व्हाट आर द नेगेटिव्स, व्हाट आर द नेगेटिव्स? हाँ, सो द नेगेटिव इज योर डिस्ट्रक्शन ऑफ, हाँ, वाइल्ड लाइफ खराब होता है, राइट, वाइल्ड लाइफ डिस्ट्रॉय होता है, ठीक है? द सेकेंड थिंग इज फ्लोरा एंड फोना गेट्स डिस्ट्रॉयड, फ्लोरा एंड फोना गेट्स डिस्ट्रॉयड, द वाइल्ड लाइफ गेट डिस्ट्रॉयड। तीसरा क्या है बताइए, द इम्पैक्ट ऑन द फॉरेस्ट कवर, इज इट इट नॉट, फॉरेस्ट कवर के ऊपर जो आपका इम्पैक्ट है, ठीक है? उसके बाद चौथा आपका देर इज अ प्रॉब्लम विथ फूड चेन, इज अ प्रॉब्लम विथ फूड चेन, इज अ प्रॉब्लम विथ फूड चेन, ठीक है? उसके बाद हम अगर देखें तो इकोलॉजिकल इम्बैलेंस, एग्जैक्टली, इकोलॉजिकल
इकोलॉजिकल इम्बैलेंस, ठीक है, इकोलॉजिकल इम्बैलेंस. उसके बाद वी हैव द इशू ऑफ इंक्रीज्ड अकरेंसेस ऑफ योर ग्लोबल वार्मिंग, राइट, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, एंड इवेंचुअली वी नो द क्लाइमेट चेंज, सब आपके प्रॉब्लम है, ठीक है. आपके अगर हम देखें इंडिया में, व्हेन वी टॉक अबाउट इंडिया स्पेसिफिकली, वेर आर दी आपके फॉरेस्ट फायर ज्यादा, वेर आर दी फॉरेस्ट फायर अकरेंसेज मोर, फॉरेस्ट फायर अकरेंसेज ज्यादा कहां पे होते हैं? फॉरेस्ट फायर अकरेंसेज बहुत होते हैं आपके केरला में, तो थोड़ा बहुत होता है, नॉट एज मच एज आपके हिली एरियाज लाइक योर यू नो उत्तराखंड, उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में बहुत होते हैं, उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश में काफी होते हैं, केरला में भी होते हैं बहुत हद तक, बट आपके यू नो उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश रीजन्स आर हैविंग आपका काफी, ठीक है ना, क्योंकि सी द थिंग इज वहां पे देर इज आपका इनफ फॉरेस्ट कवर, फॉरेस्ट कवर बहुत है ना आपका, इतना लकड़ी है जलने के लिए. सो जब आपका बहुत समय तक ड्राइनेस हो जाती है, सो क्या होता है, व्हाट हैपेंस इज दैट द फॉरेस्ट जो है बहुत सारे डेसीडुअस फॉरेस्ट हैं, एंड डेसीडुअस फॉरेस्ट जो है वो अपने पत्तियों को झड़ा, पत्तियां उनकी झड़ जाती हैं, आर यू गेटिंग द होल लॉजिक, ठीक है, तो पत्तियां झड़ जाती हैं, एंड जब पत्तियां झड़ जाती हैं तो वो ड्राई हो जाता है ओवर द टाइम, एंड व्हेन द ड्राइनेस इंक्रीजेस इट इज मोर ससेप्टेबल टू इग्निशन, इज दिस क्लियर, ठीक है, आपके इग्निशन के चांसेस एकदम से एक्सपोनेंशियली बढ़ जाते हैं, दे कैन कैच फायर्स वेरी इजिली, दे कैन कैच फायर्स फायर वेरी इजिली, ठीक है ना, ओके. सो अच्छा, व्हाट इज अ डेसीड्यूअस फॉरेस्ट, क्या होता है आपका डेसीड्यूअस फॉरेस्ट, डेसीड्यूअस फॉरेस्ट क्या होता है, हाँ, दीज आर द फॉरेस्ट विच शेड लीव्स, जिनका आपके पत्तियां झड़ जाती हैं, विच आर एबल टू शेड देयर लीव्स, ठीक है, ओके. सो द फॉरेस्ट जहां पे आपका आपका शेडिंग ऑफ लीव्स कैन हैपन, दैट इज योर यू नो आपका आपका ड्राई डेसीड्यूस फॉरेस्ट, ठीक है ना, ओके. सो इट कैन बी इन टेम्परेट जोन्स, आपके ऐसे डेसीड्यूस ट्रीज जो है वो इंडिया में क्योंकि मॉनसूनल क्लाइमेट है ना वहां पे काफी मिलता है, द मॉनसूनल क्लाइमेट जो है वहां पे काफी ज्यादा मिलता है, ठीक है. एंड अब डू यू थिंक दैट देयर इज एनीथिंग पॉजिटिव विच कैन हैपन बिकॉज ऑफ फॉरेस्ट फायर, या कुछ पॉजिटिव हो सकता है बिकॉज ऑफ फॉरेस्ट फायर, ओके. सो आपका सॉइल रीजनरेशन हो सकता है, ठीक है, ओके, सॉइल रीजनरेशन, ठीक है, ओके. सेकेंड, इन्वेजिव स्पीशीज जो है, इन्वेजिव स्पीशीज का खात्मा हो सकता है, इट कैन किल द वीड्स, इट कैन किल द वीड्स. एंड एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो बहुत लोगों को नहीं पता होता है, प्लीज रिमेंबर दिस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट, दैट आपके जो कुछ टाइप के प्लांट्स होते हैं, कुछ प्लांट्स होते हैं, देयर सम प्लांट्स, राइट, व्हेन वी टॉक अबाउट अ फ्यू प्लांट्स, कुछ प्लांट्स होते हैं, दे रिक्वायर फॉरेस्ट फायर फॉर पॉलिनेशन, पता है आपको, डू यू गाइस नो दिस, पॉलिनेशन के लिए कुछ आपके ऐसे प्लांट्स होते हैं जिसमें जब गर्मी आती है तो उसका जो सीड का कोट होता है वो फूट जाता है, एंड इट स्प्रेड्स विद द फॉरेस्ट फायर के स्मोक वगैरह की वजह से, इट गेट्स स्प्रेड, इज दिस क्लियर एवरीवन, ठीक है ना, ओके, इट ब्लास्ट एंड स्प्रेड्स, ठीक है ना. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट, सम ऑफ द आपके जो आपके प्लांट्स होते हैं, ठीक है, ओके, दे आर हेल्प्ड बाय द फॉरेस्ट फायर इन टर्म्स ऑफ द पॉलिनेशन. यार इसका एग्जांपल मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है, दिस हैपेंस वेरी फ्रीक्वेंटली इन आपके द फॉरेस्ट ऑफ उत्तराखंड, उत्तराखंड में होता है, यू कैन गूगल, आप गूगल कर लीजिएगा, राइट, सो यू विल डेफिनेटली फाइंड इट आउट, बट या दिस हैपेंस, ठीक है ना. सो ये है आपका, नाउ सो दीज आर द पॉजिटिव्स एंड द नेगेटिव्स ऑफ द यू नो फॉरेस्ट फायर्स. सो अब क्वेश्चन अगर आता है तो यू कैन राइट दीज पॉइंट्स, इज दैट फाइन. सो आपका फॉरेस्ट फायर का पॉजिटिव्स एंड द नेगेटिव्स जो है, ओके, उसमें अगर हम देखेंगे तो द रीजनरेशन में भी हेल्प करता है कभी कभी, ठीक है ना, सॉइल रीजनरेशन, दो दिस इज कंटेंडेड, ये थोड़ा कंटेंशियस इशूज है, ठीक है, दिस इज कंटेंशियस इशू बिकॉज सॉइल रीजनरेशन हो भी सकती है, एंड इट माइट एक्चुअली डिक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल बाय किलिंग द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बाय रिड्यूसिंग द मॉइस्चर ऑफ द सॉइल. सो थोड़ा कंटेंशियस है, बट इन द लॉन्ग रन सॉइल रीजनरेशन में हेल्प कर सकता है, ठीक है. अच्छा, एक चीज बताता हूं मैं आपको, इंपॉर्टेंट चीज सुनिए, एक इंपॉर्टेंट चीज ये सुनिए, दैट
हैव यू हर्ड ऑफ दिस सेकेंडरी, क्या कहते हैं, सेकेंडरी, व्हाट इज दैट, सेकेंडरी, क्या नाम था यार उसका, सक्सेशन, यस सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन. हैव यू हर्ड ऑफ सेकेंडरी सक्सेशन? वॉट इज, सो दिस इज एन क्लासिक एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी सक्सेशन. ठीक है ना, इन्वायरमेंट में हम लोग पढ़ते हैं आपका सक्सेशन. ठीक है, सो दिस इज द क्लास एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी सक्सेशन. यू नो सेकेंडरी सक्सेशन है. अब सेकेंडरी सक्सेशन जब तक है यहां पे, सो लेट मी एक्सप्लेन. सो आपके मान लो कोई बंजर जमीन है, बंजर जमीन से उसमें धीरे धीरे घास उगना, फिर उसके बाद और बड़े बड़े प्लांट्स उगना, और फिर बड़े बड़े ट्रीज उगना इज बेसिकली द सक्सेशन. इसको कहते हैं सक्सेशन. ठीक है, ओके. एंड सक्सेशन अगर हम बात करें, सो सेकेंडरी, सो देयर आर टू टाइप्स ऑफ सक्सेशन. एक होता है प्राइमरी सक्सेशन, जिसमें सबसे पहले सॉइल बनती है. इज दिस क्लियर? और सॉइल के ऊपर फिर आपके धीरे धीरे पहले एल्गी उगेगा, फिर कुछ कुछ छोटे छोटे प्लांट्स उगेंगे, ग्रासेस उगेंगे, एंड देन ट्रीज उगेंगे ओवर दी हंड्रेड्स ऑफ इयर्स. इज दिस क्लियर? सो दिस इज योर, आपका प्राइमरी सक्सेशन, प्राइमरी सक्सेशन. वेयर एज जैसे कि फॉरेस्ट फायर हुआ, जैसे कि ड्रॉट हुआ, जैसे कि पेड़ काट दिए गए, जैसे कि आपके फ्लड हुआ, तब क्या सॉइल फिर से बनने की जरूरत पड़ेगी? या सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है? सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है. इसके बाद फिर से सक्सेशन होके प्लांट्स उगना और फिर पेड़ उगना इज द सेकेंडरी सक्सेशन, जहां पे सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट. इज दिस क्लियर? सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, जहां पे सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, आपका यू नो द प्लांट्स का सक्सेशन सब्सिक्वेंटली व्हेन द सॉइल ऑलरेडी एग्जिस्ट इज योर सेकेंडरी सक्सेशन. समझ में आ गया सबको? इज दिस क्लियर टू ऑल ऑफ यू? एनी डाउट स्टिल नाउ? कोई डाउट हो, डाउट है इसमें किसी को? एनीवन हैविंग अ डाउट इन दिस, इन एनी ऑफ दिस पर्टिकुलर इशू? नहीं? चलिए, ओके, ऑलराइट. सो दिस वाज द आर्टिकल. सो आई होप यू अंडरस्टूड. फॉरेस्ट फायर का प्राइमरी में सॉइल फॉर्मेशन होता है, सेकेंडरी में सॉइल एग्जिस्ट करता है. हाँ, प्लांट्स तो दोनों में उगते हैं, बट एक में इनिशियल स्टेप इज सॉइल फॉर्मेशन एंड देन प्लांट्स उगना. सेकेंडरी सक्सेशन में सॉइल ऑलरेडी है और फिर प्लांट्स उगना. तो अमन ने कुछ शेयर भी किया हमारे साथ यहाँ पे. यू गाइस कैन सी दिस, दिस इज द प्रोसेस ऑफ सक्सेशन. इसको कहते हैं सक्सेशन. तो दिस इज प्राइमरी सक्सेशन एक्सपोज रॉक से. ओके, अच्छा, ओके. अब ये सवाल पूछा ही, तो लेट अस डिस्कस दिस ऑल्सो. दैट आपके जो फॉरेस्ट फायर होते हैं उसको रिड्यूस कैसे कर सकते हैं? हाउ कैन वी रिड्यूस फॉरेस्ट फायर्स? हाउ कैन वी रिड्यूस फॉरेस्ट फायर्स? ठीक है, फॉरेस्ट फायर पहला है आपका, नहीं प्लांटेशन नहीं इतना एज सच. एक होता है जिसको कहते हैं, हैव यू हर्ड ऑफ दिस, फॉरेस्ट क्लियरेंसेस, फॉरेस्ट क्लियरेंस. एग्जैक्टली, जो मान लो आपका ट्री है, फॉरेस्ट है, ट्री के बीच में आप ऐसे एक क्लियरेंस बना दो जहां पे कोई ट्री नहीं है, ताकि अगर एक एक पर्टिकुलर पैच ऑफ लैंड पे फॉरेस्ट फायर होती भी है, इट डज नॉट स्प्रेड टू अदर वन. इज दिस क्लियर? सो एक तो ये होता है, ठीक है ना, ओके. सो ये है. देन सेकेंड है आपका फॉरेस्ट यू नो क्लियरेंस के अलावा, द सेकेंड वन इज वॉट? सेकेंड वन इज से योर आर्टिफिशियल रेन्स. इज दिस क्लियर? आर्टिफिशियल रेन्स करिए आप. आर्टिफिशियल रेन्स कुड बी क्रिएटेड बिकॉज ऑफ, आर्टिफिशियल रेन्स इज क्रिएटेड बिकॉज ऑफ, आर्टिफिशियल रेन्स इज क्रिएटेड बिकॉज ऑफ आपका सीडिंग, एरोसोल सीडिंग कहते हैं. सो क्लाउड सीडिंग, केमिकल्स डालते हैं आप, राइट? क्लाउड्स में सीडिंग प्रोसेस होता है, एंड उसके बाद यू कैन डू इट. इज दिस क्लियर? सो ये है आपका, ऐसे आपका आर्टिफिशियल रेन हो गया, यू कैन डू क्लियरेंसेस. देन मॉनिटरिंग सिस्टम है, यू कैन डू मॉनिटरिंग सिस्टम, राइट? मॉनिटरिंग सिस्टम्स है. एक चौथा रीजन, तरीका हो सकता है, रिक्लेमेशन ऑफ व्हाट? रिक्लेम व्हाट? रिक्लेम व्हाट? रिक्लेम योर वेटलैंड्स, है ना?
वेटलैंड्स, राइट, वेटलैंड जो है उनको रिक्लेम करना, यानी कि आपके जो वाटर बॉडीज हैं, पॉन्ड्स हैं, लेक्स हैं, उनको रिक्लेम करना, सो दैट देर इज इनफ मॉइस्चर अराउंड, ठीक है, मॉइस्चर अराउंड। देन उसके अलावा ये है कि भाई बहुत बार क्या होता है ना कि जो फॉरेस्ट गार्ड्स हैं या फिर जो आपके इलीगली लोग घुस रहे हैं फॉरेस्ट एरिया में, उनके सिगरेट बीड़ी वगैरह से आग इग्निशन हो जाती है, ठीक है ना। फॉरेस्ट बीड़ी पिया, सिगरेट पिया, उससे आपका तो वो सब चीजें अलाउ ना करना, मॉनिटरिंग इट बेटर, ठीक है ना। ओके, इसके अलावा एक और होता है आपका कि जो ड्राई ट्रीज वगैरह, उनको आप वहां से उसको हटा लो, ठीक है ना, वहां से आप उसको हटा लो, ठीक है। सो ड्राई जब ड्राई ट्री वगैरह होते हैं ना, वहीं पर आपका एकदम से फैलता है। फिर टूरिस्ट प्लेसेस पे बोन फायर्स वगैरह, करेक्ट, सो बोन फायर्स वगैरह को वी हैव टू मेक श्योर दैट वो खराब ना करें जगह को, राइट, दैट इज द थिंग। सर देयर एनी पॉसिबिलिटी टू स्टॉप ट्री फिक्शन विच कैन ऑल्सो मीन, यार वो तो इतना नहीं है, अब कुछ नेचुरल कुछ चीजें तो होती ही हैं। अच्छा ये बताइए, नेचुरल क्या हम लोग फॉरेस्ट फायर को कंप्लीटली एलिमिनेट कर सकते हैं? कैन वी कंप्लीटली एलिमिनेट? नहीं, हम लोग नहीं कंप्लीट, वी कांट कंप्लीटली एलिमिनेट इट, दैट इज वन ऑफ द थिंग्स, ठीक है ना। तो कंप्लीटली एलिमिनेट नहीं कर सकते, इट्स नॉट पॉसिबल टू डू सो, ठीक है ना। नेक्स्ट, आर्टिकल टू हेल्ड इन तेलंगाना विद पैंगोलिन स्केल्स, व्हाट इज पैंगोलिन? पैंगोलिन क्या होता है? सी अमन, बिल्कुल, जब बारिश होती है तो फॉरेस्ट फायर नहीं होती है, इट इज ओनली व्हेन बारिश नहीं हो रही है समर सीजन वगैरह में, तब आपका फॉरेस्ट फायर बढ़ती है। हाँ, सो बिल्कुल, जो पैंगोलिन है दैट इज आपका आपका या इट्स एन एंट ईटिंग, इट्स अ मैमल, इट्स अ स्केली मैमल, इनफैक्ट ये वो वन ऑफ दोज मैमल्स हैं जो ए विच लेज एग, राइट, इट लेज एग, पता है आपको, ये अंडे देता है। सो पैंगोलिन इज वन ऑफ दोज रेयर मैमल्स विच लेज एग, राइट। द फॉरेस्ट ऑफिशियल्स बस्टेड अ गैंग एलिजिटली इन्वॉल्व इन द स्केल सेल ऑफ पैंगोलिन स्केल्स एट योर मुलकापल्ली मंडल इन तेलंगाना, ठीक है ना। ओके, सो पैंगोलिन स्केल्स जो है उसका काफी ज्यादा इलीगल वो भी होता है, तस्करी यानी कि स्मगलिंग भी होती है। एंड अगर आप देखो IUCN स्टेटस, तो इंडिया में दो तरीके की पैंगोलिन पाई जाती हैं, एक है इंडियन पैंगोलिन विच इज एंडेंजर्ड, इट्स IUCN स्टेटस एंडेंजर्ड, एंड एक आपका चाइनीज पैंगोलिन विच इज क्रिटिकली एंडेंजर्ड, ठीक ना, एक है आपका एंडेंजर्ड स्पीशी एंड दूसरा है आपका क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशी। सो बोथ दी स्पीशीज आर लिस्टेड अंडर द स्केड्यूल वन ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, रिमेंबर दैट, ठीक है ना, स्केड्यूल वन ऑफ द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट। यस बिल्कुल, सयन ने हमारे साथ शेयर किया है, यू गाइस कैन सी दिस डायग्राम, दिस इज दी पैंगोलिन, ठीक है ना, इज दिस क्लियर, इसे कहते हैं पैंगोलिन, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल इज सेंटर फॉर अर्ली यूज ऑफ HCQ, इट मस्ट बी अवॉइडेड इन योर सीवियर केसेस, सीवियर केसेस में HCQ को आपका वो करना चाहिए, ठीक है ना। या स्केल्स इसका यूज बेसिकली वो होता है यार, जो है ना आपका मेनी प्लेसेस दीज आर यूज्ड एज क्या कहते हैं, मेडिसिनल पर्पस। तो अगर आप देखो ना राइनोसरस या फिर ये सब जो आपके होते हैं, इनके मेडिसिनल पर्पसेस काफी होते हैं, चाइनीज मेडिसिन एंड कॉस्मेटिक्स में भी इसका काफी यूटिलाइजेशन होता है, बिल्कुल। सो राइट, आपके चाइनीज मेडिसिन और कॉस्मेटिक्स में भी इसमें काफी यूटिलाइजेशन होता है, ठीक है ना। सो यू गाइस कैन सी, आप देख सकते हैं इसको। इज इट राइट दैट मेनी इन्वायरमेंटलिस्ट सीम दैट, यार अभी सौरभ उसका कुछ क्लेम पता नहीं है, वी डोंट नो अबाउट इट, ठीक है ना, उसका भी हमको पूरी तरह से पता नहीं है कि वेदर इट वॉज बाय पैंगोलिन और इट वॉज वेदर बाय वेदर इट वॉज बाय बैट और समथिंग, ठीक है ना। अच्छा बाय द वे गाइज, मैंने कमेंट्स में देखा था कि कुछ लोगों ने मेरे मेरे जो कमेंट्स थे उससे ऑफेंस ले लिया था अबाउट नेपाल, सो आई अपोलोजाइज फॉर माई कमेंट ऑन द सेम। मैं जनरली कमेंट नहीं करता हूँ, बट वेन इट वेन इश्यूज आर रेज बेस्ड ऑन दी दी सॉवरिनिटी ऑफ आवर ओन कंट्री, सो समटाइम्स इट सीम्स इन सच अ मैनर दैट, जैसे मान लो पाकिस्तान है, चाइना है, कोई भी कंट्री अगर इंडिया का
इंडिया का कोई लैंड को क्लेम करेगा तो इट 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 खून खोलता है और कुछ नहीं, देयर इज नथिंग मोर देन दैट, ठीक है ना. सो द थिंग इज दैट सो सेंटिमेंट्स में वो वर्ड निकल गया था, इट वॉज मेंट इन दैट मैनर. आई कंप्लीटली रिस्पेक्ट अदर कंट्रीज राइट पूरी तरह से. सो राइट, बट द थिंग इज दैट द थिंग विच हैज हैपेंड इज आपका इज नॉट राइट. राइट, जो हुआ है वो सही नहीं है, ठीक है ना. नहीं, सो वॉट एवर हैपेंड, जैसे आप देखो, इट्स समथिंग, जैसे मान लो इंडिया का आपका पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर लेके चले गए, ठीक है ना. सो यार वो इट्स नॉट करेक्ट, राइट. एंड इट्स नॉट, दे डोंट हैव अ लीगल बैकिंग. तो जिसकी लीगल बैकिंग नहीं है, जिसका कोई औचित्य नहीं है, एंड जब आप चाइना के एक तरह से हितैषी बन के घूम रहे हो, सो देन कमेंट्स तो आपके ऊपर दिए जाएंगे ना कि भाई आप किस टाइप के काम कर रहे हो, ठीक है ना. राइट, सो आई एम रियली सॉरी इफ इट ऑफेंडेड एनी वन. इट वॉज इन मेंट इन दैट पर्टिकुलर फॉरवर्ड, इट वॉज जस्ट इन दैट पैरलेंस वी वर टॉकिंग, आपका हो गया. सो आई एम रियली सॉरी फॉर दैट, ठीक है ना. ठीक है विवेक, आई एम रियली सॉरी, आपकी आपकी बात मैंने बात कर लिया, आई हैव अपोलोजाइज फॉर द सेम, ठीक है ना. चलिए आगे बढ़ते हैं. सो आई टेक माई वर्ड्स बैक, आई होप दैट्स फाइन. सो द हेल्थ मिनिस्ट्री ऑन सैटरडे सेट द एंटी मलेरियल ड्रग HCQ, यानी कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, ठीक है, शुड बी यूज्ड एज अर्ली एज पॉसिबल इन द कोर्स ऑफ COVID-19 ट्रीटमेंट, ठीक है ना, टू अचीव मीनिंगफुल इफेक्ट्स एंड शुड बी अवॉइडेड इन पेशेंट्स विद सीवियर डिजीजेस, ठीक है ना. 22 पेज नेशनल क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल प्रोवाइड फॉर द मैनेजमेंट ऑफ केसेस बेस्ड ऑन क्लिनिकल सर्वे ऑफ माइल्ड मॉडरेट और सीवियर, द मिनिस्ट्री सेड. अच्छा, बाय द वे, बिकॉज आई नो दैट मैनी पीपल फ्रॉम क्या कहते हैं फ्रॉम भूटान एज वेल एज नेपाल माइट बी वॉचिंग आर क्लासेस एंड दे आर एलिजिबल फॉर राइटिंग द यूपीएससी एग्जामिनेशन. सो जस्ट अ वर्ड ऑफ एडवाइस फ्रॉम माई साइड, बिकॉज द टाइम्स आर वेरी वेरी चैलेंजिंग. सो अगर आप इंटरव्यू स्टेज पर पहुंचोगे तो यू कुड एक्सपेक्ट सच क्वेश्चन. सो राइट, सो आपका जो स्टैंड है यू हैव टू बी वेरी क्लियर. इफ यू थिंक बिकॉज यू नो यू योर सेल्फ फ्रॉम दैट कंट्री आर इन अ पर्टिकुलर क्या कहते हैं हैव अ स्टैंड ऑन दैट, राइट. सो आप उसको यू कैन डेफिनेटली ब्रिंग दोज पॉइंट्स अप, राइट, बट यू यूल हैव टू ब्रिंग अप विद ऑल द लीगल एज वेल एज द वैलिड प्रूफ्स अबाउट एनीथिंग, इज दैट क्लियर, ठीक है ना. सो जो भी आपका रहता है, अगर आप जिस भी कंट्री से हो एंड यू आर कमिंग एंड गिविंग द एग्जाम, राइट, आप यू हैव दैट पर्टिकुलर लीवे, बट ये यू हैव टू बैक थिंग्स अप. थोड़ा इस बार इशू रहेगा बिकॉज आप सवाल पूछा ही जाएगा अबाउट इफ अगर आप नेपाल से हैं एंड यू माइट बी आस्क्ड द क्वेश्चन अबाउट द सेम, राइट. सो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड विद द काइंड ऑफ आंसर विच यू गिव. अगर आप कुछ भी गड़बड़ करेंगे तो यू माइट बी डिस्क्वालिफाइड, ठीक है ना. चलिए आगे बढ़ते हैं. द न्यू प्रोटोकॉल इंक्लूड्स यूज ऑफ रेमडेसिविर एंड ऑफ लेवल यूज ऑफ योर एक नया आ गया, ठीक है ना, टोसिलिजुमाब. हैव यू सीन दिस टोसिलिजुमाब एंड योर प्लाज्मा. सो बाय द वे आज एक न्यूज आई थी, डिड यू गाइस ऑब्जर्व दैट, ठीक है, आपने ऑब्जर्व किया कि द प्लाज्मा थेरेपी जो है, ठीक है ना, प्लाज्मा थेरेपी से आज एक पेशेंट ठीक हुआ है. डिड यू गाइस गेट टू नो दैट दैट न्यूज, दैट एक इंसान आपका ठीक हुआ है प्लाज्मा थेरेपी से. सो वी डोंट नो, अब देखो इसमें क्या होता है ना, दीज आर वेरी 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 आपका नॉट सो सर्टेन थिंग्स, क्योंकि यार ऐसा भी हो सकता है कि उस इंसान को कोई दूसरी दवा दी थी, साथ में प्लाज्मा थेरेपी दे दी और आपने बोल दिया कि प्लाज्मा थेरेपी से हो गया, राइट. सो अभी पता ही नहीं हमको, अभी हमको इसमें पता ही नहीं है कि वेदर आपका प्लाज्मा थेरेपी जो है उससे हुआ कि नहीं है. मोर अकरेंसेज होंगे, वेन वी हैव मोर डेटा वी कैन एक्चुअली मेक श्योर दैट क्या होगा, इज दैट क्लियर. धीरे धीरे पता चलेगा हमको कि कैसे होगा, ठीक है ना. सो ऑल्सो वाइल HCQ विल कंटिन्यू टू बी यूज, योर एंटीबायोटिक एजिथ्रोमाइसिन इज नो लॉन्गर अ पार्ट ऑफ द ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल. सो एजिथ्रोमाइसिन पता है आप लोगों को, ठीक है ना, एजिथ्रोमाइसिन जो होता है, जैसे कि हम लोग के बुखार वगैरह में नॉर्मल जब आपका बुखार होता है तो एजिथ्रोमाइसिन बहुत बार एंटीबायोटिक दी जाती है. सो एंटीबायोटिक होती है एजिथ्रोमाइसिन, सो दैट इज बिंग गिवन. सो नाउ दे आर सेइंग दैट एजिथ्रोमाइसिन इज नो लॉन्गर अ पार्ट ऑफ द प्रोटोकॉल एंड बोला गया है कि भैया हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन वुड बी एडमिनिस्टर्ड, ठीक है ना. अगला है सेंटर फॉर अर्ली यूज ऑफ HCQ टू बी इट मस्ट बी अवॉइडेड इन योर सीवियर केसेस, ठीक है ना.
सो इसी में सो इधर हम पढ़ चुके हैं. नेक्स्ट आर्टिकल इज स्टॉप डी न्यूक्लियाइजेशन टॉक, नॉर्थ कोरिया वॉन्स साउथ साउथ प्योंगयांग अक्यूजेस सियोल ऑफ मेडलिंग. ठीक है ना. सो व्हाट इज प्योंगयांग, प्योंगयांग क्या है? What is Pyongyang? It is the capital of your North, आपका North Korea, not South Korea. It's capital of North Korea. North Korea capital है आपका Pyongyang. So North Korea on Saturday issued another angry statement against Seoul. This time exhorting for nonsensical statement on the stalled dialogues about the Pyongyang's nuclear weapons. ठीक है. So Seoul is, yes, बिल्कुल. Seoul जो है that is the South Korean capital. South Korea का capital है Seoul and North Korea का जो capital है that is your Pyongyang. ठीक है ना. So ये है आपका पूरा पूरा अगर आप देखो. So basically यार ये तो चल ही रहा है. This is going on since the last 2-3 days, right? नहीं मोहम्मद अली अगर आप देखोगे तो नेपाल भूटान जो है बिकॉज हमारे उनके साथ फ्रेंडशिप ट्रीटी है. वी हैव फ्रेंडशिप ट्रीटी. तो अंडर द फ्रेंडशिप ट्रीटी हम लोग ने उनको ये भी दे रखा है दैट द सिटीजंस फ्रॉम नेपाल एंड भूटान कैन गिव द यूपीएससी एग्जाम. दे कैन नॉट बिकम फॉरेन सर्विसेज, नाइदर दे कैन बिकम पुलिस सर्विसेज, नाइदर दे कैन बिकम आपका आपका क्या कहते हैं उसको IAS, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज. सो इन तीन सर्विसेज को छोड़ करके बाकी सर्विसेज में दे कैन अप्लाई एंड बिकम द आपके मेंबर्स ऑफ द सर्विसेज. ठीक है ना. तो फ्रेंडशिप ट्रीटी के अंदर ये आर्टिकल तो कुछ नहीं था यार, ये तो बस वही चल रहा है. नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया एक दूसरे की फटकार लगा रहे हैं. ठीक है ना. राइट. नेक्स्ट इज ऑस्ट्रेलियन सेंटेंस टू डेथ फॉर ड्रग ट्रैफिकिंग, दिस कुड इन्फ्लेम टेंशन विद चाइना. राइट. सो हमारे जो बड़े ही अच्छे नेबर हैं चाइना, बहुत ही सुशील और बहुत ही सदाचारी नेबर है चाइना. अब तो मेरे को किसी भी कंट्री के खिलाफ कुछ नहीं बोलूंगा भाई मैं कभी. राइट. एन ऑस्ट्रेलियन नेशनल हैज बीन सेंटेंस टू डेथ इन चाइना फॉर ड्रग ट्रैफिकिंग इन अ रूलिंग दैट कुड फर्दर इन्फ्लेम टेंशन बिटवीन बीजिंग एंड योर कैनबरा. सो हमने रिसेंट देखा है कि इन द रिसेंट टाइम्स व्हाट वी हैव ऑब्जर्वड इज दैट चाइना जो है वो काफी आपका ड्रग ट्रैफिकिंग वहां पे आपका काफी ड्रग ट्रैफिकिंग होता रहता है. तो ऑस्ट्रेलियन जो है वहां पे एक उसको सेंटेंस किया डेथ के लिए. ठीक है ना. सो डेथ के लिए सेंटेंस किया है. सो ऑस्ट्रेलिया ने आपका बोला है इट इज डीपली सैटेंड बाय इट. ठीक है ना. अब इसमें एक चीज बताइए आप कि जो ऑस्ट्रेलिया है वो इस मुद्दे से दुख में है क्या? यस प्रतीक, डिफेंस में भी है, आर्मी भी, पूरा गुरखा रेजिमेंट तो आपका वहीं से नेपाल से आते हैं ना. ठीक है ना. सो आपका Why? What is the other issue जिसके बीच की जिसके वजह से आपका ऑस्ट्रेलिया एंड चाइना हैज बीन अंडर आपका loggerheads because of नहीं कोरोना तो चलो ठीक है तो अभी इस समय का है. RCEP also साउथ चाइना सी. आपका दिक्कत क्या है? चाइना हैज एन एक्सपेंशनरी पॉलिसी. जब हम बोलते ना चाइना इज वॉट, चाइना इज अ आपका चाइना इज वॉट बताइए? रिवेंचिस्ट. यस. वॉट इज रिवेंचिस्ट? क्या बात आ रहे हैं. रिवेंचिस्ट, रिवेंचिस्ट क्या होता है? ओके थैंक यू अमन. रिवेंचिस्ट सो एनी कंट्री विच वॉन्ट्स टू एक्सपैंड, नहीं नहीं उसको रिविजनिस्ट पार्टी कहते हैं. राइट. उसको कहते हैं रिविजनिस्ट. अच्छा प्रतीक आप बता रहे थे. यस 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 हाँ बिल्कुल प्रतीक समझ गया. अच्छा आप डिफेंस में हो. नाइस यार प्रतीक. वेयर आर यू सिचुएटेड, कहाँ पे हैं आप पोस्टेड? प्रतीक कहाँ पे पोस्टेड हैं आप? अच्छा मुंबई में है. सो यार सल्यूट टू यू, आपको बहुत बहुत सल्यूट. आप डिफेंस में, डिफेंस पर्सनल आर दी वॉरियर्स एट द फ्रंट. सो अ बिग सल्यूट टू यू फॉर प्रोटेक्टिंग आवर बॉर्डर्स. थैंक यू सो मच फॉर योर सर्विस. क्या बात है यार, मतलब सीरियसली अ बिग सल्यूट टू यू इंडियन एयरफोर्स. राइट. Great, Corona warrior. Corona, non-Corona, or always a warrior, right? So big love and a big respect to you and your services to the nation. Awesome.
फ्रंट लाइन वॉरियर है, ऑलवेज वॉरियर. मतलब कोरोना तो चलो हम लोग कोरोना के टाइम पे तो हम लोग बहुत ज्यादा बोल ही रहे हैं, बट अदरवाइज ऑल्सो इट्स ऑलवेज कोरोना नो कोरोना, समर नो समर, विंटर नो विंटर है ऑलवेज अ वॉरियर. चलिए ओके, थैंक यू सो मच प्रेरणा. जनरली आई नो मैं वैसे पीपल नो मी, आई डोंट गिव आउट माई व्यूज. वो उस समय यू नो इट केम इन दैट पर्टिकुलर फर्वर बिकॉज द आर्टिकल वॉज इन सच अ मैनर, राइट. आर्टिकल उस मैनर में था, सो आई जनरली डोंट गिव आउट माई पर्सनल ओपिनियंस, राइट. एंड बट इट वॉज समथिंग विच वॉज अफेक्टिंग द नेशन एंड दैट इज वाई आई कमेंटेड. सो आई एम रियली सॉरी अगेन इफ समवन वॉज ऑफेंडेड और यू नो मे बी ऑफेंडेड. सो आई एम रियली सॉरी फॉर माई वर्ड्स देयर, बट राइट. बट इट वॉज ऑल इन अकेडमिक फर्वर, इट वॉज ऑल इन आपका अकेडमिक फर्वर. चलिए ओके आगे बढ़ते हैं. ओके चलिए आगे बढ़ते हैं. सो लेट्स गो अहेड. वाइटल वॉल्केनोज, दिस वी कम टू दिस आपका साइंस सेक्शन. इस साइंस सेक्शन पे आते हैं. सो डिस्पाइट एग्जिस्टेंस ऑफ बैक्टीरिया द लेवल ऑफ ऑक्सीजन इन अर्थ एटमोसफियर रोज टू अ हाई ओनली 2.5 बिलियन. अच्छा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है. आप लोगों ने पढ़ा है ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी क्लास 11 आपका चैप्टर 1 पता है आपको, ये चैप्टर नंबर टू, ठीक है ना, विच बेसिकली गिव्स, राइट. एग्जैक्टली मयूरी, बिल्कुल. सो बिल्कुल आपने मयूरी आपने एकदम सही बात बोली. मैं तो उनके जो कमेंट जो भी था दैट वाज ऑन द स्टैंड्स टेकन बाय द रूलिंग पार्टी देयर एज सच, ठीक है ना, राइट. ओके नॉनदलेस लेट्स गो अहेड. आपका सेकंड चैप्टर जो है उसमें अगर आप देखोगे इट ट्रेसेस, ठीक है ना, आपका इट ट्रेसेस दी जेनेसिस ऑफ द लाइफ ऑन अर्थ. सो उसमें अगर आप देखो कि क्या लाइफ स्टार्टिंग से है अर्थ के ऊपर, इज लाइफ देयर इन द बिगिनिंग इटसेल्फ? नो. क्या ऑक्सीजन हमारे एटमॉस्फेयर में स्टार्टिंग से ही है? आंसर इज नो. व्हाट हैपेंड वाज दैट दिस देयर वाज आपका अर्थ. अर्थ में पहले दिस हाउ वाज द एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में क्या था अर्थ के, what was in the atmosphere? Atmosphere में it was actually helium and hydrogen. Helium और hydrogen था. Helium और hydrogen जो था वो कैसे खत्म, वो खत्म कैसे हुआ पता है आपको ये process? How did helium and hydrogen get stripped away? It was stripped away because of solar flares. Solar flares कहते हैं. Solar winds, ठीक है ना, solar winds जिसको कहते हैं. Solar winds and solar flares जो हैं उसके वजह से आपका ये खत्म हुए थे. आफ्टर दिस देयर वाज अ प्रोसेस ऑफ आपका क्या कहते हैं, इंजेक्शन ऑफ मीथेन, इंजेक्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, इंजेक्शन ऑफ अ लिटिल बिट ऑफ ऑक्सीजन आल्सो बाय द प्रोसेस नोन एज योर डीगैसिंग. ये डीगैसिंग प्रोसेस कहां हुआ था? डीगैसिंग प्रोसेस हुआ था अंदर से हवा बाहर निकल के आई थी. इज दिस क्लियर? ठीक है ना. ओके अंदर से हवा बाहर निकल के आई थी. फ्रॉम द इंटीरियर ऑफ द अर्थ द हवा केम आउट. रुक्मणी इट इज आई दीज क्लासेस आर कंडक्टेड एवरी डे एट 11 o'clock, रोज 11 बजे होती है, ठीक है ना, राइट. सो डी गैसिंग प्रोसेस हुआ था. इज दिस क्लियर? डी गैसिंग प्रोसेस क्या, बट डी गैसिंग प्रोसेस से क्या ऑक्सीजन निकल के आया था? डिड ऑक्सीजन कम आउट ऑफ डी गैसिंग प्रोसेस इन बिग अमाउंट? थोड़ा ट्रेसेस ऑफ ऑक्सीजन केम आउट. डी गैसिंग से हाइड्रोजन, वो हाइड्रोजन तो नहीं, मतलब वाटर वेपर बहुत निकल के आया था. ठीक है. इसके बाद ये हम देखते हैं व्हेन आपका मीथेन, NH3, CH4 ये सब निकल के आए, ग्रेजुअली आपका कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वुड बी क्रिएटेड. केमिकल रिएक्शन होगा और क्या बनेगा? साइनोबैक्टीरियाज बनेंगे. तो आपके उसके बाद इवोल्यूशन के बाद प्लांट्स विल फॉर्म and these plants will give out photosynthesis and this photosynthesis would give out oxygen. is this clear everyone? theek hai na. so aapko this was the whole process of how the present day atmosphere emerged. ha ye hai suraj wo table thi, acha that was a good table. so this is the whole process. is this clear everyone? सबको समझ में आ गया? व्हाट वाज द, हाउ डिड द इवोल्यूशन हैपन? इसी चीज का इन्हें बोला है दैट आपका बैक्टीरियाज पहले आ चुके थे बट ऑक्सीजन जो था वो बाद में निकल गया जब फोटोसिंथेसिस हो पाया.
when photosynthesis happened, then only the oxygen level increased. Else, without oxygen, life existed. So this is interesting, isn't it or not? Without oxygen, life existed. But over the time, फिर oxygen आपका आया, तब और type की life निकल गई. अच्छा ये बताइए, life पहले originate कहाँ हुई थी? Land पे कि sea में? Land पे originate हुआ था कि sea में हुई थी? It was in the sea, पानी के अंदर निकल गया था. ठीक है ना? चलिए next article is your baby dragons. हाँ, so they were anaerobic bacteria. Exactly Anjali. टर्म सुना है आपको? ओके सर, लेट मी डिस्कस दिस ऑल्सो. डू यू नो वॉट इज एरोबिक एंड एनएरोबिक? एरोबिक एंड एनएरोबिक, एरोबिक एंड एनएरोबिक. हाँ, सो एरोबिक इज जिसमें ऑक्सीजन चाहिए होता है, एनएरोबिक इज जिसमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए होता है. सो एनएरोबिक रेस्पिरेशन इज रेस्पिरेशन विदाउट ऑक्सीजन, आपका एरोबिक ऑक्सीजन इज विद ऑक्सीजन. तो हम लोग क्या करते हैं? हम लोग करते हैं आपका एरोबिक, एरोबिक रेस्पिरेशन. ठीक है ना? राइट, ओके, सो दिस इज देयर. नेक्स्ट, बेबी ड्रैगन्स. सो थ्री रेयर एक्वेटिक क्रीचर्स ऑब्वियसली कॉल्ड योर, अभी नाम याद रखिएगा, दिस कुड बी प्रीलिम्स क्वेश्चन. ठीक है ना? प्रोटियस, ऑल्म्स, ऑल्सो नोन एज बेबी ड्रैगन्स, आर गोइंग ऑन डिस्प्ले इन एन एक्वेरियम इन योर स्लोवेनियास पोस्टोगना केव, जो भी है, पोस्टोजना केव, जो भी जिसे प्रोनाउंस करते हैं इसको, पोस्टोना केव होगा, जे एस होता, एच होता होगा, पता नहीं यार, कभी जे एच होता है, कभी जे जे होता है, समझ नहीं आता कौन से कंट्री में कैसे बुलाते हैं. नंदलेस दिस इज द केव. ठीक है ना? द ऑल्म्स हैव पेल पिंक स्किन, नो आईसाइट, लॉन्ग थिन बॉडी एंड फोर लेग्स. हाँ भाई, ड्रैगन आ गए. एक्वेटिक ड्रैगन आ गए. तो पोस्टोना होगा या पोस्टोहना होगा या जे एच भी होता है, कभी जे साइलेंट भी होता है, पता नहीं क्या है. ठीक है? दे लिव ओनली इन द वाटर्स ऑफ डार्क केव्स ऑफ सदर्न यूरोपियन कार्स्ट रीजन. अच्छा, व्हाट इज कार्स्ट? व्हाट इज कार्स्ट? हाँ, दे वर ऑलरेडी देयर एक्चुअली, बिल्कुल, बहुत रेयर है. बट ठीक है ना? नहीं नहीं सौरभ, आई थिंक दिस विल नॉट बी क्लासिफाइड इन द IUCN लिस्ट. ये आपका IUCN लिस्ट में होगा नहीं, क्योंकि आई थिंक द डेटा इसमें होगा, जहां तक मेरे को लगता है, मैं चेक नहीं किया है, आप लोग चेक कर लेना, जहां तक मुझे हंच है इसमें होगा डेटा इनसफिशियंट, बिकॉज रेयर स्पीशीज है, तो हो सकता है डेटा इनसफिशियंट हो. कास्ट रीजन इज बेसिकली लाइमस्टोन रीजन, लाइमस्टोन केव्स होती है उसको कहते हैं आपका. ठीक है ना? हाँ, उसमें भी आती है एनोरेबिक और एरोबिक, करेक्ट. जीओटी, अच्छा ये है, दिस इज, सो अमन ने फोटो भी शेयर कर दी, यू गाइस कैन सी दिस, दिस इज दी, अगर पेल पिंक दिख रहे हो, पेल पिंक कलर, पेल पिंक कलर, राइट. एनीवन हेयर फ्रॉम मेघालय? कोई मेघालय से है यहाँ पे? एनीवन हेयर फ्रॉम मेघालय? एनीवन हेयर फ्रॉम मेघालय? ओके, सो मेघालय हैज अ लॉट ऑफ ब्यूटिफुल यू नो लाइमस्टोन केव्स, अमेजिंग. मतलब आई वेंट देयर लास्ट 2018 December, आई वेंट टू मेघालय. अरे आई हैड अ ब्लास्ट, अल्टीमेट अल्टीमेट प्लेस, राइट. सो अमेजिंग, राइट, अमेजिंग. यू नो आपके पाइनएप्पल्स, बाय द वे पाइनएप्पल्स वहां पे, यू नो आपका किंग ऑफ फ्रूट भी कहते हैं उसको, इट्स द स्टेट स्टेट फ्रूट ऑल्सो इफ आई एम नॉट रॉन्ग. So pineapples are amazing there, and the limestone caves, and something very unique which I'm sure you guys know was also the living root bridges. Pata aapko ye living root bridges? Are yaar, kya amazing hai ye to. This is something which is, you can't imagine that how unique the nature could be. Theek hai na? And acha, koi agar jana chahta hai kabhi Meghalaya, theek na, koi kabhi Meghalaya jana chahta hai, to go to this place, Dawkey. This is a lesser known place, but one of the most beautiful places. आपका वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल प्लेसेस है आपका दौकी. ठीक है ना? तो दौकी जो है, पता है आपको, हैज एनीवन बीन देयर? दौकी बेसिक, पता है वहां पे क्या है? दौकी में अगर आप देखो, ट्रांसपेरेंट वाटर है. यस एग्जैक्टली गौतम गीतुमनी. सो आपका मैंने फोटो भी खींची थी, तो उसमें कयाक टाइप की बोट चलती है, कयाक टाइप की बोट चलती है, एंड वेन दे आर मूविंग, इफ यू टेक अ फोटोग्राफ, पूरा नीचे जो ना रिवर का नीचे तक बेड दिखता है. इट्स सो ट्रांसपेरेंट, सो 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 यू नो आपका ब्यूटिफुल आपका यू नो
प्लेस देयर, बहुत ही अच्छा है. सो राइट, यू शुड डेफिनेटली गो. जब भी आप लोग को मौका मिले आफ्टर लॉकडाउन एंड्स कम्प्लीटली एंड थिंग्स आर बैक टू नॉर्मल, ट्राई टू गो देयर. ठीक है ना? एंड अभी तो नहीं हो पाएगा, बट आई एल शेयर द फोटोज वहां पे, एक दो फोटोज जो है लीविंग रूट ब्रिज की, आई एल शेयर दैट इन आर टेलीग्राम ग्रुप. ठीक है ना? मैं टेलीग्राम ग्रुप पे उसको शेयर करूंगा, आप लोग देखिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग है. ठीक है ना? हाँ, एक वो भी आई थिंक एशियाज क्लीनेस्ट विलेज है, दैट आई डोंट रिमेम्बर द नेम. प्रेरणा, इफ यू कुड प्लीज टेल अस, क्लीनेस्ट विलेज है वहां पे, मैं उसका नाम भूल गया हूँ. अच्छा, आपने शेयर किया है? बहुत लोगों ने शेयर कर दिया फोटो, लग रहा है. अरे हाँ, दिस इज द वन. सो आई ऑल्सो टेक टुक दिस. अच्छा हाँ, मॉलियनोंग, आई वेंट टू दैट. यस, मॉलियनोंग. आई एम रियली सॉरी इफ आई मिस प्रोनाउंस द नेम, राइट? सो बट यस, दैट इज द आपका क्लीन सिटी. अब देख रहे हो दिस इमेज, कैन यू सी दिस? दिस इज एक्चुअली दिस हाउस इट लुक्स, इट्स नॉट फोटोग्राफ. मैंने भी देखी थी फोटो जब जाने से पहले, तो आई वॉज लाइक कि शायद यार ये जो ना फोटो फोटोशॉप्ड होगा, या मे बी एंगल पे लेकर फोटो खींची होगी. नहीं यार, इट एक्चुअली लुक्स लाइक दैट, इट एक्चुअली लुक्स लाइक दैट. इट सीम्स एडिटेड, राइट? और जनाब, आप जब इसके ऊपर होते हैं ना, आपको ऐसा लगता है कि जैसे आप हवा में उड़ रहे हो. इट लुक्स लाइक दैट, यूर एज इफ यूर ग्लाइडिंग. सब लोग, बहुत लोगों ने फोटो शेयर कर दिया. हाँ, यू गैस कैन सी दिस. सो इट लुक्स लाइक अ फ्लोटिंग बोट, दिख रहा है कोई? वैसे बाय द वे गाइस, अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो यू कैन सी द फोटो देयर. वहां पे मैंने अपलोड किया है, इंस्टाग्राम पे मैंने फोटो अपलोड कर रखी है. तो इफ यू जस्ट स्क्रॉल डाउन, यू नो, यू कैन वॉच देयर ऑल्सो. आई शेयर, बट आई शेयर इट. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट पे चलते हैं. प्रोटेक्टिंग माई इंस्टा आई डी. ओके, इट्स अ लिटिल अनप्रोफेशनल. इट्स वेंकी चैट. चलिए, ओके, सो यू गाइस कैन फॉलो मी देयर. हाँ, मैंने किटकैट वाले कोर्स में भी शायद बताया था इसके बारे में. यस, नेक्स्ट इज प्रोटेक्टिंग द अर्थ, CHAT, CHAT. अच्छा, प्रतीक, इट्स मेंशन द रविन्द्रनाथ टैगोर के उसमें भी. यस, ओके, सो वेंकी इज समथिंग विच बेसिकली, यू नो माय फ्रेंड्स कॉल मी वेंकी. तो वेंकी इज समथिंग विच पीपल जनरली कॉल मी, माय फ्रेंड्स, पीपल जनरली कॉल मी वेंकी. वेंकटेश सीम्स टू बी अ बिग नेम फॉर पीपल, सो दे से दैट वेंकी इज व्हाट वी कॉल. चलिए, सो प्रोटेक्टिंग द अर्थ, अप्रोक्सीमेटली हाफ द अर्थ आइस फ्री लैंड इज विदाउट सिग्निफिकेंट ह्यूमन इन्फ्लुएंस अकॉर्डिंग टू अ न्यू स्टडी. अमंग दीज आर बोरियल फॉरेस्ट, टंड्रा एंड वास्ट डेजर्ट्स. ठीक है ना? बोरियल फॉरेस्ट कौन से होते हैं गाइस? व्हाट इज बोरियल फॉरेस्ट? अरे मैंने नाम क्या बता दिया, लोगों ने फॉलो करना शुरू कर दिया. चलिए ठीक है, ओके, एकदम से मेरे सर्ज ऑफ. सो बोरियल फॉरेस्ट वो होते हैं जो आपके, यू नो, कोल्ड में कॉनिफरस साइबेरियन फॉरेस्ट जो होते हैं, टूंड्रा फॉरेस्ट. सो टूंड्रा एंड आपका टाइगा वगैरह बोरियल ही होता है एक तरह से. ठीक है ना? ओम प्रकाश, आई ग्रेजुएटेड फ्रॉम IIT पटना. सो आपका ये आया है प्रोटेक्टिंग द अर्थ करके. ठीक है, नेक्स्ट इज परसिस्टेंट ग्लोब. अच्छा सॉरी, ये आर्टिकल पूरा कंप्लीट किया नहीं है. सो बेसिकली दे आर सेइंग दैट अगर हमको अर्थ को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है, अगर हमको अर्थ को प्रोटेक्ट करना है तो क्लाइमेट चेंज जो मिटिगेशन है, राइट, उसके लिए हमको इन इन सब वास्ट एरियाज को प्रोटेक्ट करना होगा. क्यों? क्योंकि ये जो है ह्यूमन इंटरफेरेंस से वैसे ही बचे हुए हैं, तो अगर इनको हम लोग और प्रोटेक्ट कर सके तो देर इज मोर चांसेस ऑफ देम बीइंग प्रोटेक्टेड. इज दिस क्लियर? ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पहुंच नहीं पाए, तो लेट अस मेक एफर्ट टू नॉट यू नो आपका गो देयर एंड यू नो डिसइंटीग्रेट दोस थिंग्स. अच्छा, आप ISN धनबाद से हो? नाइस यार ओम प्रकाश, वेरी नाइस. यार अमन यार, याद मत दिलाओ. सी, वन ऑफ द मोस्ट डिलीशियस थिंग्स विच आई हैड इन माय 4 ईयर एट कॉलेज वाज लिट्टी चोखा. मतलब आई हैव हैड दाल बाटी बिकॉज माय मदर इज फ्रॉम राजस्थान, तो आई लव दाल बाटी चूरमा आल्सो, बट लिट्टी चोखा ऑफ पटना इज लाइक टू डाई फॉर. ओहो, अभी वो मुझे भूख और लग रही है और आप लोग ने याद और दिला दिया. चलिए, ओके, नेक्स्ट, परसिस्टेंट ग्लोबल ट्रांसमिशन ऑफ चिकनगुनिया फ्रॉम इंडिया. अब देखिए, बाकी सब तो ठीक है, ICMR वगैरह ने बोला है कि बहुत सारा चिकनगुनिया फैलता है. ठीक है, ओके, दैट इज फाइन, बट द थिंग इज दैट व्हाट इज चिकनगुनिया? चिकनगुनिया फैलता किससे है? इज इट अ वेक्टर बोर्न डिजीज? इट्स अ वेक्टर बोर्न डिजीज.
ठीक है, व्हाट इज द वेक्टर, वेक्टर इज एन आपका एडीज मॉस्किटो, एडीज जो मॉस्किटो होते हैं वो आपका रहता है, अच्छा इसको हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, व्हाट इज दिस चिकनगुनिया नोन इन हिंदी, एनीवन, अच्छा मुझे किसी ने बताया शायद, अच्छा चिकनगुनिया सेम ही बोलते होंगे, चलो ठीक है, चिकनगुनिया इज आपका आपका यू नो आपका चिकनगुनिया इट्स अ वायरल डिजीज रिमेंबर, ठीक है ना। हाँ ये नीतीश ने बड़ा सही किया, चिकनगुनिया हिंदी में लिख दिया, वाह। तो वायरल डिजीजेस होती है ये विच इज ट्रांसमिटेड बाय इन्फेक्टेड मॉस्किटो, ठीक है ना। ओके सो द मॉस्किटो कैन बी फाउंड बाइटिंग थ्रू द थ्रू आउट द डे लाइट, ठीक है। एंड जनरली बोलते हैं कि अर्ली मॉर्निंग और लेट आफ्टरनून में, ये तो बोलते ही हैं डेंगू के लिए भी होता है सेम थिंग, राइट, डेंगू के लिए बिकॉज डेंगू ऑल्सो स्प्रेड बाय द सेम मॉस्किटो, राइट। सो यही बोलते हैं कि सुबह वाले जो मॉस्किटो होते हैं वो डेंगू के मॉस्किटो होते हैं, ठीक है ना। द कॉज इट कॉजेज फीवर एंड जॉइंट पेन्स, एंड जॉइंट पेन ज्यादा काफी ज्यादा इसमें फैले होते हैं। किसी को हुआ है चिकनगुनिया यहाँ पे, हैज समवन बीन अफेक्टेड बाय चिकनगुनिया बिफोर? अरे बाप रे निशांत, आपको आपको भी हुआ है, सो काफी लोगों को हुआ है, सो सम ऑफ यू, सो डिड यू गाइज हैव अ लॉट, आपको जॉइंट पेन हुआ था क्या, आपको डिड यू गाइज एक्सपीरियंस द जॉइंट पेन? अच्छा हुआ था, ओके okay. वैसे कितना सही है ना, अगर मेरे को कभी आप लोग से पूछना हो कि हमको पढ़ना हो कभी व्हाट आर द सिम्टम्स ऑफ अ डिजीज, मैं पूछ लूंगा किसी ना किसी को, इतने ज्यादा बच्चे हैं मतलब सॉरी स्टूडेंट्स हैं दैट कभी कितने कभी किसी ना किसी को कोई ना कोई डिजीज हुई होगी, सो वी कैन ऑलवेज गेट टू नो कि क्या होता है, ठीक है ना। कोरोना से यार, कोरोना से परेशान हो चुके हम लोग, कोरोना की वजह से यार क्या क्या हो गया है, मतलब 2020 इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ अ थिंग। अच्छा हाँ प्रियंका, आप नर्सिंग से हैं राइट, सो आप शायद आपसे तो आपको तो सब कुछ पता होगा अच्छे से, आप तो एकदम एक्सपीरियंस हैं। नेक्स्ट, अब लास्ट आर्टिकल आ गए हम लोग ऑफ द डे विच इज द FAQ, लास्ट आर्टिकल बॉब मार्ले, लास्ट आर्टिकल है, ओनली वन इंपॉर्टेंट FAQ इज देयर, ठीक है ना। वही एडिटोरियल नहीं होता प्रेरणा, संडे को FAQ आते हैं। What must schools do before reopening is the good article. ठीक है? How soon can children return to their classes? What are the risks involved? And by the way, guys, मेरे को लग रहा था क्योंकि okay, just one important announcement. आप लोग से I'll just like to take your you know feedback regarding the same. That how many of you are deeply affected by today's news about Sushant Singh Rajput? काफी कितने लोग deeply affected हुए हैं? काफी लोग मैंने देखा था, यू नो सोशल मीडिया पर भी काफी लोगों को थोड़ा दुख हुआ है, राइट। सो इज इट फाइन इफ यू नो इफ यू वांट टू टॉक टू मी, कैन आई कंडक्ट अ जूम सेशन, ताकि आप लोग अगर कुछ बात करना चाहते हो राइट, आपका एक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग सेशन करा दें, यस ना। तो आई शेयर दी, सो बिकॉज यू नो आई थॉट, पहले मैं प्लान नहीं था, बट आई थॉट यू नो मे बी जस्ट टू टॉक टू यू गाइज, सो दैट यू नो कोई भी अगर आप लोग के यू नो गिले शिकवे हैं, यू कैन यू नो शेयर अमंग्स अस, राइट, आप लोग बात कर सकते हैं, एंड आई थिंक मे बी इट हेल्प्स अ फ्यू ऑफ यू। ओके विवेक, गॉट इट, बिल्कुल ठीक। चलिए, देर आर एन एस्टिमेटेड 25 crore स्कूल चिल्ड्रेन, राइट, स्कूल चिल्ड्रेन इन 15 lakh इंडियन स्कूल्स, सो दिस इज द डेटा, ये डेटा आप देख सकते हो, ठीक है ना। ओके सो देर आर एस्टिमेटेड 25 crore स्कूल चिल्ड्रेन इन द 15 lakh इंडियन स्कूल्स हु हैव ऑल बीन एट होम सिंस द क्लासेस स्टॉप्ड अक्रॉस द कंट्री फ्रॉम मार्च 16, ठीक है ना। सो फॉर द 33% ऑफ द स्टूडेंट्स इन द प्राइवेट स्कूल्स क्लासेस हैव गॉन ऑनलाइन, ये तो है। वॉट अबाउट द रेस्ट, क्या वो लोग ऑनलाइन जा पाए हैं? Have others been able to go online? The answer is no. What are the problems? Why is you know online is you know not reached to everyone? सब लोग क्यों नहीं online जा पाए? Okay, because आपका no phone, poor के पास no phone, no infrastructure. Phone अगर phone है भी, मान लो अगर phone है भी, internet access, internet affordability. These are आपका major issues.
ठीक है, आईटी इनइक्वालिटी बहुत बड़ी दिक्कत है आपका, इंफ्रास्ट्रक्चर एंड योर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इनइक्वालिटी, इज दिस क्लियर? तो इंफ्रास्ट्रक्चर इनइक्वालिटी जो है वो बहुत बड़ा आपका इशू है, एक्सेसिबिलिटी। अच्छा, एक चीज बताऊं मैं आपको, दिस इज अ पर्टिकुलर यू नो टूल फॉर ऑल ऑफ यू, जब भी कोई क्वेश्चन आपको एनालाइज करना हो, कोई भी इशू एनालाइज करना हो, राइट, तो ऑलवेज लुक एट थ्री एज। जब भी किसी चीज को क्रिटिसाइज करना हो या कुछ क्रिटिकली इवेल्युएट करना हो, लुक एट थ्री एज। व्हाट इज द थ्री एज? थ्री एज आर अफोर्डेबिलिटी ऑफ एन इशू, अफोर्डेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड अवेलेबिलिटी। इज दैट क्लियर? तो मान लो इलेक्ट्रिसिटी हो, मान लो एजुकेशन हो, मान लो हेल्थ हो, वेन एवर यू वॉन्ट टू यू नो एनालाइज हाउ इज हेल्थ, हाउ इज एजुकेशन, हाउ इज एनी पर्टिकुलर इशू, गो फॉर थ्री एज। इनको ए क्यूब भी कहते हैं या ए थ्री भी कहते हैं। सो अफोर्डेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड अवेलेबिलिटी आप अगर आप एनालाइज करोगे, यू विल गेट अ होलिस्टिक आंसर। ट्राई टू ऑलवेज मेक दिस हेडिंग एंड राइट द आंसर, दिस विल बी वेरी हेल्पफुल फॉर यू टू एनालाइज एनी इशू, कुछ भी हो यार, क्या क्या मतलब एजुकेशन है, चाहे हेल्थ है, क्या अफोर्डेबल है, क्या अवेलेबल है, क्या एक्सेसिबल है। यस अमन, यू ऑलवेज यूज इज वेरी नाइस। सो बाकी लोगों के लिए भी अब ये एक आपका टूल हो गया, राइट? सो दिस इज द वन। नाउ सेंटर जो है उसने आपका कालिस, यू नो स्लो क्लास फॉर यू लाइफ पार्टनर, इज इट अवेलेबल, इज इट एक्सेसिबल, इज इट अफोर्डेबल। वाह, एपिक भाई भाई भाई, आप असली गुरु हैं, हम तो कुछ नहीं आपके सामने। आपने तो एक एक लाइन से मतलब पूरा शो का हाईलाइट छीन लिया। जंग जीत ली ने, गजब, वेरी नाइस यार। चलिए आगे बढ़ते। सो अब क्या है, आप टीचर्स जो हैं, टीचर्स आर आल्सो बिकमिंग इनोवेटिव इन दीज टाइम्स, ठीक है ना? Teachers in the government schools are giving out assignments via WhatsApp, and class 10 schools are also giving aapka, you know, aapke assignments वगैरह through the Android phones वगैरह, ठीक है? अब एक चीज इंटरेस्टिंग आप इसमें समझिए, ठीक है ना? इसमें एक चीज समझिए, there is a growing demand of a zero academic year. ये सुना आप लोगों ने? What is zero academic year? What is zero academic year? Very interesting concept. बेसिकली क्या हुआ है, बोला गया है कि आपके राइट टू एजुकेशन एक्टिविस्ट ने बोला है दैट 2020-21 का फाइनेंशियल ईयर जो है उसको, उसमें प्रेशर नहीं होना चाहिए टू रीओपन दी क्लासेस, ठीक है ना? हाँ, या अब इमरजेंसी के टाइम पे भी बताते हैं ऐसा था। तो बोला गया है कि बस पढ़ाते रहो, जैसे जितना पढ़ा सकते हो पढ़ाते रहो, कोई एग्जाम एग्जाम नहीं होगा, राइट? देर बी नो ग्रेडिंग, नो एग्जाम्स फॉर द प्रमोशन टू द नेक्स्ट क्लास, सबको ऑटोमेटिकली प्रमोट कर दिया जाएगा। Is that clear? So basically ये कि आप जितना जो पढ़ सकते हैं पढ़ लें, जो नहीं पढ़ सकते हैं, आप नहीं हो पाएगा तो नहीं हो पाएगा, सबको प्रमोट कर दिया जाए। सो दे आर ट्राइंग टू से दैट जीरो अकेडमिक ईयर बनाए इसको, ठीक है ना? ओके, बिकॉज इसमें अभी एक पिटिशन हुई है, तो पिटिशन ये हुई है कि द राइट से द हेल्थ ऑफ चिल्ड्रेन आर टू बी गिवन प्रेसिडेंस ओवर दी आपका यू नो एग्जाम्स वगैरह, क्योंकि अभी जुलाई में बोर्ड एग्जाम्स होने की बात कर दी गई थी। So, आपके कुछ स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं, उन लोग ने आपका यू नो सुप्रीम कोर्ट में प्ली डाली है दैट एग्जाम्स को खत्म किया जाए एंड यू नो लेट्स कैंसिल एग्जाम ऑल टुगेदर। यस, यूनिवर्सिटी एग्जाम्स भी आपके हाँ अमन, ठीक है। सो अडेप्टेबिलिटी वॉज अनदर ए विच यू कैन राइट, है ना? तो अच्छा, कितने लोगों के यूनिवर्सिटीज ने ऑनलाइन एग्जाम करा दिए हैं? हाउ मेनी ऑफ यू हैव डन ऑनलाइन एग्जाम? ओके, सो काफी लोगों ने कराया है, यानी यार हायर क्लास में ऐसा तो नहीं करेंगे, आई डोंट थिंक दे विल डू दैट। अच्छा, इसमें ये भी बोल दिया है प्रमोशन टू द नेक्स्ट क्लास भी नहीं होगा, ये तो मुझे गड़बड़ लग रहा है, बट इट इज मोर फिजिबल टू नॉट हैव एग्जाम्स एंड प्रमोट पीपल ऑटोमेटिकली। तो इन लोगों ने तो ये बोला है कि आप प्रमोशन भी मत करो, सब कुछ फिर से कराओ, बट दैट विल यू नो क्रिएट अ बिग रकस यार। जो इंसान का यू नो स्कोप था
जिस इंसान का स्कोप था कि भाई वो यू नो यूपीएससी एग्जाम दे सकता है 21 साल की उम्र में, क्या उसको 22 साल की उम्र में एग्जाम दिलाओगे जस्ट बिकॉज आपका यू नो कोरोना हो गया? तो ये थोड़ा आई थिंक दिस विल नॉट बी एक्सेप्टेबल टू मेनी पीपल. बट द थिंग इज ओके, आपका ये आपका उन्हें प्रमोट वो कर रखा है, सजेशन दे रखा है. लेट्स सी व्हाट द गवर्नमेंट डज, गवर्नमेंट क्या करती है पता चलेगा हमको. बट मुझे क्या लगता है ना, इस चीज में मुझे लगता है आई थिंक गवर्नमेंट विल इवेंचुअली गो फॉर एग्जाम्स. एग्जाम्स होंगे, चाहे बाद में होंगे बट आई थिंक एग्जाम होंगे. क्योंकि अगर आप देखो दैट यू नो या प्रतीक यू आर राइट, आप सही थे. इसमें इनने सजेशन ही दिया था कि प्रमोशन ना करें, बट आई थिंक दैट मे बी यू नो मोर ऑब्जेक्टेड ऑल्सो. इसका ये है कि यू नो आप एग्जाम्स वगैरह जो हैं वो शायद कुछ ना कुछ तरीके से कराने की कोशिश करेंगे. लेट्स सी कैसे होता है, बट एक्चुअली इट विल ऑल डिपेंड अपॉन हाउ द कोरोना हैपेंस, यू नो राइट. लास्ट सेमेस्टर के एवरेज, सो वही है. सी एवरी एवरी कॉलेज इज कमिंग अप विद देयर ओन थिंग्स, यू नो. ओके करेक्ट अमित, सीट्स कैसे फिल होंगी यूनिवर्सिटीज की. एग्जैक्टली तो बहुत सारी चीजें यार एकदम ऐसे, आप अगर बंद ही कर दोगे सब चीजें तो एजुकेशन भी बंद हो जाएगी, राइट. सो मे बी यू नो इन द लॉन्ग रन दे वुड कम अप विद सम सॉल्यूशंस, बट यार उसमें भी वही है, द थिंग इज अगेन वही कि आर वी रेडी टू टेक सच रिस्क, ठीक है ना. ओके, आई रेडी टू टेक सच रिस्क. अच्छा आपको मैं एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाऊं, आज मैं आपको शेयर करूंगा आईआईएम बैंगलोर का. आईआईएम मेरे पास डॉक्यूमेंट अभी भी आया था, आईआईएम बैंगलोर का ओपनिंग डॉक्यूमेंट, ठीक है ना. आई शेयर इट विद यू इन दी टेलीग्राम ग्रुप, आपको शेयर कर दूंगा. तो उन्हें बेसिकली कैसे, हाउ दे आर प्लानिंग टू ओपन द कॉलेज इज वॉट दे आर सजेस्टिंग. तो आप रीड कर दो, वेरी इंटरेस्टिंग है, ठीक है ना. ओके बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है ये, राइट. क्योंकि उसमें पूरा दे रखा है उन्हें कि यू नो ये चेक्स एंड बैलेंसेस हैं, ऐसे सोशल डिस्टेंसिंग रखे जाएंगे. तो वो सब चीजें हैं आपका. नहीं, बैंगलोर से नहीं था मैं तो, उदयपुर लखनऊ कन्वर्ट हुआ है, बट बैंगलोर का डॉक्यूमेंट शेयर हुआ बिकॉज दे हैव कम अप विद अ वेरी रोबस्ट मेथड ऑफ ओपनिंग द कॉलेज आफ्टर कोरोना, ठीक है ना. सो नाउ व्हाट दे आर सजेस्टिंग इज एन हेल्थ प्रोटोकॉल. व्हाट दे आर सेइंग इज दैट एचआरडी मिनिस्टर ऑफिशियल आर सेइंग दैट कॉलेज और स्कूल खोलेंगे शायद धीरे धीरे, एंड टेम्परेचर स्क्रीनिंग कराने की कोशिश करेंगे एट द एंट्रेंस ऑफ द स्कूल्स एंड द क्लासरूम्स, मॉनिटरिंग टू इंश्योर मास्क और शील्ड वेयरिंग, सोशल डिस्टेंसिंग होगी, सैनिटाइजेशन होगा, आइसोलेशन हॉस्पिटल हॉस्पिटलाइजेशन प्रोटोकॉल्स को किए जाएंगे जो भी इन्फेक्टेड लोग हैं, राइट. एंड दे हैव सेड दैट मेंटल, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज व्हाट आई वांट टू डिस्कस टुडे आल्सो. डॉक्टर रेड्डी आल्सो रेज द इशू ऑफ मेंटल हेल्थ रिस्क. आपको क्या लगता है कि लॉकडाउन की वजह से क्या बच्चे एकदम खुश हैं? आर दे फेसिंग मेंटल मेंटल ट्रॉमा? मेनी ऑफ देम आर फेसिंग मेंटल ट्रॉमा यार. आप अगर आप देखो राइट, हम लोग जो हैं एज यू नो एडल्ट्स, वी आर फेसिंग मेंटल ट्रॉमा एट टाइम्स. तो आप बच्चों की बात सोचिए जो इतने इमेच्योर हैं, ठीक है ना. एंड दे आर, बहुत लोग तो ये भी सोच रहे हैं कि यार हमारा फ्यूचर में क्या होगा, एग्जाम का क्या होगा, राइट. प्रेशर इंक्रीज हो रहा है, पता नहीं, क्योंकि अनसर्टेनिटी जो ना बहुत ज्यादा दिक्कत क्रिएट करती है. द थिंग इज अनसर्टेनिटी इज आपका बिग, ठीक है ना, बिग आपका बिग इशू. अनसर्टेनिटी ऑफ द फ्यूचर इज अ बिग इशू, ठीक है ना, राइट. सो ऑब्वियसली सी एक सी ऑब्वियसली जब छुट्टी होती है कुछ समय के लिए लोग को अच्छा लगता है, बट आफ्टर अ वाइल व्हेन यू आर यू नो स्टक एट होम, आपके पास आप फ्रेंड से मिल नहीं पा रहे हो, अपने बचपन याद करो. आपको अगर कभी 5 बजे के बाद मम्मी ने मना कर दिया कि तुम आज क्रिकेट खेलने नहीं जाओगे, डोंट यू फील दैट एंग्शियसनेस? मेरे को तो याद है, आई यूज टू फील द सेम थिंग. मुझे तो याद है, आई यूज टू रियली यू नो लाइक प्लेइंग क्रिकेट. अगर मैंने बाहर देख लिया कुछ लोगों को खेलते हुए और मेरे को मम्मी ने मना कर दिया एकदम, अरे मम्मी नहीं, मेरे को प्लीज जाने दो, प्लीज जाने दो, प्लीज जाने दो. सो अब इमेजिन करो दिस ऑन अ मास स्केल हैपनिंग एवरी डे, पीपल आर स्टक एट होम, चिल्ड्रेन जो अभी इस समय यू नो दे आर इन द प्लेइंग एज, जब उनको खेल कूद करना पसंद है, ठीक है ना. ओके सो देन दे आर यू नो आस्ट टू बी स्टक एट होम, तो देन यू नो इट क्रिएट्स अ मेंटल हेल्थ इशू. एंड देयरफॉर इस समय बहुत आपका जरूरत है कि आप यू नो काउंसलिंग वगैरह हो, एंड टॉकिंग टू पीपल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इज दैट क्लियर? लोगों से बात करना एंड शेयर करना इज वेरी इंपॉर्टेंट. शेयर कर अगर नहीं होता है ना तो मेनी अ टाइम आपके अंदर अंदर चीजें रह जाती हैं. सो अगेन मैं ये कह रहा हूं, आई थिंक वी हैव डन विद द क्लास टुडे. आज थोड़ा एक्स्ट्रा भी हो गया, बट
इफ एनीवन वांट्स टू टॉक टू अस, आप मुझसे बात करना चाहते हो, प्लीज मैसेज मी डायरेक्टली. आई बी मोर देन हैप्पी टू यू नो असिस्ट यू इन यू नो इन गोइंग थ्रू वट एवर ऑर्डियल यू आर फेसिंग. जो भी आपको यू नो दिक्कतें आ रही है, प्रेशर लग रहा है, एंग्जाइटी लग रही है, प्लीज रीच आउट टू मी. वी आर हेयर टू टॉक टू यू, वी आर हेयर टू चेयर यू अप. एंड मैं जूम क्लास जो है वो एक कंडक्ट कराऊंगा, सो दैट फेस टू फेस आप लोग एक दूसरे से कनेक्टेड फील कर सकें. मे बी इन अ डे और टू आई यू नो मेक एन अनाउंसमेंट अबाउट दैट ऑल्सो. सो ऊपर आपको लिंक दिख रही है, कैन यू सी द लिंक ऑन द टॉप राइट? वो लिंक टेलीग्राम ग्रुप का है. सो टेलीग्राम पे आप मैसेज कर सकते हो, यू कैन यू नो रीच आउट थ्रू दैट. दिस इज द लिंक. आप सर्च भी कर सकते हो, द नेम ऑफ द टेलीग्राम ग्रुप इज आपका यूपीएससी सीएससी प्रिपरेशन विद वेंकटेश चतुर्वेदी. ओके, राहुल ने अच्छा सवाल पूछा है, हाउ डू आई मैनेज बोर्डम. अच्छा मैं बताता हूँ. सो आई ऑल्सो फील बोर्ड, मेरे को भी बोर्ड फील होता है. सो वाई डू थिंक आई हैव यू नो कंडक्टेड क्लासेज, यू नो आई हैव कंडक्टेड मोर क्लासेज यू नो इन द लास्ट 3-4 months. तो एक तो ये कि आई यू नो इंटरेक्ट विद यू गाइज टू कीप माई सैनिटी, इन आई इंटरेक्ट विद यू. तो इंटरेक्टिंग विद यू गाइज रियली यू नो रिलीज माई स्ट्रेस. अगर कुछ भी स्ट्रेस है लाइफ में, आप लोगों से बात करके यू नो आपके यू नो मेरे को काफी अच्छा लगता है. आई लाइक टॉकिंग टू यू गाइज, आई लाइक इंटरेक्टिंग विद यू गाइज, दैट इज वन थिंग. द सेकेंड इज माय गिटार. ठीक है, सो गिटार इज समथिंग विच आई रियली लाइक टू डू. सो यू नो जब भी आई फील डाउन, आई फील द गिट, आई नो जस्ट गेट माई गिटार, प्ले द गिटार. म्यूजिक इज यू नो इज वेरी थेरेप्यूटिक, काफी थेरेप्यूटिक है म्यूजिक. देन सब्सिक्वेंटली टीवी शोज लाइक फ्रेंड्स. सो आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ योर फ्रेंड्स फैन, फ्रेंड्स इज समथिंग आई वॉच, या हैरी पॉटर. हैरी पॉटर, फ्रेंड्स या हैरी पॉटर. ठीक है, और आई टॉक टू माई मॉम, I talk to my mom or sister. Yeah. I talk to my mom, talk to my sister. Or I have, you know, a couple of very close friends. Right? So, जैसे दीपांशु सर हो गए, उनसे बात कर ली. श्रेया शर्मा मैम हो गई. Then there are some college friends also. ठीक है ना? So, I talk to them. Conference call कर लिया. उनके साथ Pictionary खेल लिया. So, yesterday night I was playing Pictionary with some of my friends. College friends जो थे उनके साथ Pictionary. So, we had a lot of laughs, a lot of, you know, fun. So, just ये है कि these are things which I, you know, utilize so that, you know, जो भी anxiousness है, जो भी समय lockdown के समय, we can, you know, go through that. So, I think this is something which you guys can also, you know, think about. आप लोग भी इसको कर सकते हैं, ठीक है ना? So, I'm sure, I hope these things help you out, and I'm always there for any kind of questions, queries, कुछ भी आप लोग share करना चाहते हो, you can always reach out, ठीक है? काफी लोग शेयर करते हैं. आई होप आई बीन एबल टू हेल्प देम आउट इन व्हाट सो एवर वे. आपको अगर कुछ लगता है प्लीज रीच आउट, ठीक है ना? ऑलराइट, सो आई थॉट ऑफ टेकिंग एक्स्ट्रा टाइम ऑफ योर सो दैट दिस थिंग इज यू नो क्लियर, सो दैट आप लोगों को कहीं पर भी कुछ अगर लगता है कहीं पर यू नो दैट देर इज सम नेगेटिविटी, विल बी हेयर टू हेल्प यू आउट. ठीक है ना? प्रॉमिस की थी कि एक गाना गाएंगे आप. सर इंस्टाग्राम पे आज भी गाना गाया है मैंने. आज मैं सुशांत सिंह राजपूत की मूवीज के 3 गाने गा के इंस्टाग्राम पे लाइव किया था, तो यू गाइस कैन वॉच दैट. सी स्वाधीन, द थिंग इज ऑब्वियसली सी दिस इज वन ऑफ द इवेंट्स व्हिच हैज हैपेंड, अ वेरी सैड इवेंट, बट द थिंग इज दैट यू नो दिस रिमाइंड्स अस ऑफ द फैक्ट दैट यू नो मेंटल हेल्थ इशू इज अ बिग इशू. सो इट कुड बी एनीवन राइट, कोई भी हो सकता है. देर हैव बीन यू नो क्लोज, सो इनफैक्ट मुझे तो याद है हमारे सीनियर थे कॉलेज के, शी यू नो आपके शी बेसिकली अनफॉर्चुनेटली जम्प फ्रॉम द गर्ल्स हॉस्टल एंड उनकी डेथ हो गई थी उसके बाद. एंड सो आई वी आर इन फर्स्ट ईयर, सो वी आर शेकन एट यू नो दैट टाइम ऑल्सो. काफी सो बड़ा दुख होता है ना कि विद द पीपल हु आर इंटरेक्टिंग, you are interacting with the you know you are interacting with so frequently, and then they are no more, right? And it feels there's a void which is felt, and aisa lagta hai ki koi bhi ho sakta. So this is not about just one person, but in general that you know life is very short, so you realize these things that life is very short, and you know live it to the fullest, you know. Chaliye,
All right. Thank you so much, guys. I'm sorry for taking 15 minutes extra, right? But I hope I've communicated my thought with you guys. Chaliye. Thank you so much, guys. Bye-bye, guys. Bye-bye.